अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आई होप आप लोग अल्लाह के फज़ल करम से खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी बहुत ही असरदार नेचुरल रेमेडी जो आपको खांसी, फ्लू, बलगम, नज़ला, ज़ुकाम जैसे जो है मसाइल से आपको फ़ौरन रिलीफ़ देगी। जब मौसम स्टार्ट होता है तो हम इन तमाम जो है मसाइल से दो चार होते हैं। इस कहवे को या इस रेमेडी को यूज़ करने के बाद आपको फ़ौरन रिलीफ़ मिलेगा। चलिए स्टार्ट करते हैं इसको बनाना। इसके लिए जो इसका मेन इंग्रेडिएंट है वो है प्याज। प्याज की अफादियत से तो आप सब लोग ही बहुत अच्छी तरह वाकिफ़ होंगे, क्योंकि ये बैक्टीरियल और वायरल इन्फेक्शन से हमें बचाती है। उसके अलावा हमारे जो है वो कोलेस्ट्रॉल और ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करती है और हार्ट हेल्थ के लिए भी बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। इसके बहुत ज़्यादा फ़वाइद होते हैं प्याज के। हमारे खानों में और रूटीन में भी हमें कच्ची प्याज का यूज़ करना चाहिए, जो हमें वायरल इन्फेक्शन से प्रोटेक्ट करती है। चलें अब इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने चाय का एक बर्तन ले लिया था। आप कोई भी पॉट या पैन ले लीजिए। उसके अंदर मैं 4 कप पानी ऐड करूँगी। आप जितना कप कहवा बनाना चाहें उसके हिसाब से उसकी दुगनी जो है वो क्वांटिटी पानी की ऐड कीजिए, क्योंकि ये जब बॉयल होगा हमारा कहवा तो इसमें पानी हमें रिड्यूस करना है। इतना ही रखना है पानी। हमें 1 कप कहवा बनाना है तो 1 कप पानी ही रह जाए। 4 कप जब हम ऐड करेंगे तो हमारा इतना इतना उबलने के बाद वो 1 कप ही रह जाएगा। ये मैंने इसके अंदर 4 कप पानी ऐड कर दिया है। उसके साथ ही उसमें मैं दूसरे इंग्रेडिएंट ऐड करूँगी, जिसमें मेरे पास है दालचीनी और लौंग। दालचीनी जो है वो हमारे मेटाबॉलिज़्म को स्ट्रॉन्ग करती है, एंटी बैक्टीरियल, एंटी फंगल है। उसके अलावा जो है वो हमारे ब्लड शुगर को भी कंट्रोल रखती है। उसके अलावा लौंग जो है वो गले दर्द में बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। सर्दी, खांसी और ज़ुकाम में भी हमें फ़ायदा देती है। तीसरा इंग्रेडिएंट जो है वो हमारा है अदरक। अदरक जो है वो एंटी इन्फ्लेमेटरी है, जो किसी भी किस्म की जो सूजन है उससे हमें प्रोटेक्ट करती है। उसके अलावा जो है ये हमारे मैदे के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है और हमारे गले के लिए सबसे ज़्यादा फ़ायदेमंद है। गला, चेस्ट के लिए जो हमारा बलगम जो बनता है उसको ये क्लियर करती है। ये जो तीनों चीज़ें हैं लौंग, दालचीनी, अदरक, ये भी बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। जब हमें नज़ला, ज़ुकाम, खांसी या गला दर्द होता है, चेस्ट के प्रॉब्लम होते हैं, उनमें हमें इसके यूज़ से रिलीफ़ मिलता है काफ़ी। अदरक को हम एक हवादस्ते में डाल के कूट लेंगे हल्का सा। कूटने में ये इस तरह से देखें, ये इस तरह से हो जाएगी। अब इसको हम अपने कहवे के पानी के अंदर ऐड कर देंगे। अब हमें इसे इतनी देर तक उबालना है पानी को। पानी के साथ इन तमाम चीज़ों को, यानी कि अदरक, लौंग और दालचीनी को, कि इसके सारे जूसेस जो हैं वो पानी के अंदर आ जाएं और ये इतना रिड्यूस हो जाए कि 1 कप कहवा हमारा बनके रेडी हो जाए। जब तक हमारा ये यहाँ पर कहवा रेडी होता है बनके, हम जो है दूसरा काम कर लेते हैं। ये मैंने जो स्टार्टिंग में प्याज ली थी, इसे मैं ग्रेटर की मदद से ग्रेट कर लूँगी। आप चाहें तो इसको पीस भी सकते हैं, लेकिन इसके अंदर पानी का यूज़ बिल्कुल नहीं होगा, क्योंकि हमें इसमें रस चाहिए प्योर जो है प्याज का। ये इस तरह से मैंने सारा ग्रेट कर लिया है। अब मैं इसे एक छन्नी में ऐड करके, छन्नी के अंदर ऐड करके इसका सारा रस निकाल लूँगी। आप चाहें तो इसे मलमल के कपड़े में भी डाल के अच्छी तरह से दबाकर इसका सारा रस निकाल लें। ये हमारे पास जो है वो हमें एक प्योर बिल्कुल प्याज का रस मिल जाएगा। ये इस तरह से मैंने प्रेस करके सारा प्याज का ये रस निकाल लिया है। पानी इसके अंदर बिल्कुल नहीं होना चाहिए, बिल्कुल उस आराम से इजीली बन जाता है जब हम ग्रेट करते हैं प्याज। ये इस तरह से हमारा रस प्याज का रेडी हो गया। इसको हम एक तरफ रखते हैं। अब हम कहवा चेक कर लेते हैं जो हमने पकने के लिए छोड़ा था। ये देखें, ये पकने के बाद, ये बॉयल होने के बाद इतना हमने पानी ऐड किया था वो 1 कप ही रह गया इसके अंदर पानी। हमने इतनी देर तक इसको बॉयल किया और सारे जूसेस इसके अंदर आ चुके हैं। अब हम इसे एक जो है कप के अंदर छान लेंगे। ये मैंने इस तरह से कप के अंदर छान लिया है। अब हम इसके अंदर जो ऐड करेंगे, बहुत अफादियत का हामिल एक इंग्रेडिएंट शहद। 1 टेबल स्पून हम इसके अंदर शहद यूज़ करेंगे। शहद के इतने ज़्यादा फ़ायदे हैं कि मैं आपको अगर बताना चाहूँ तो शायद वक्त कम पड़ जाए। शहद जो है वो नेचुरल एंटीबायोटिक है।
ये जो हमें हर किस्म के इन्फेक्शन से बचाता है, खांसी और गले दर्द में भी हमें प्रोटेक्ट करता है। बहुत फ़ायदे हैं, हमें अपनी आम रूटीन में भी शहद का यूज़ रखना चाहिए। अब इसको हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब इसके बाद हम इसके अंदर जो हमने प्याज का रस निकाल के रखा था, वो 1 टेबल स्पून इसके अंदर प्याज का रस भी ऐड करेंगे। अभी हम 1 टेबल स्पून इसके अंदर प्याज का रस ऐड करेंगे और इसको मिक्स करेंगे। ये हमारा कहवा जो है वो बिल्कुल रेडी है। अभी इसमें हम एक और इंग्रेडिएंट यूज़ करेंगे, वो बाद में मैं इसके अंदर ऐड करूँगी। पहले अगर आप ये कहवा पीना चाहें तो आप इस तरह से इसको कहवा पी के बनाकर इस्तेमाल करें, और अगर कहवा नहीं पीना चाहते हैं तो ये जो मिक्सचर मैं आपको बताऊँगी, ये मिक्सचर भी आप इसको जो है यूज़ कर सकते हैं। जैसे ये हमारा जो प्याज का पानी बचा था, उसके अंदर मैं 1 टेबल स्पून शहद ऐड कर दूँगी और इसको अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे। ये बहुत ज़्यादा रिलीफ़ देगा, खांसी, नज़ला, ज़ुकाम, गला दर्द, उसके अलावा बलगम का बहुत ज़्यादा बलगम जो जम रहा होता है उसको बिल्कुल ये साफ़ करेगा, क्लियर चेस्ट हमारा क्लियर करेगा ये बिल्कुल। ये मैंने इसके अंदर शहद मिक्स किया है, इसके साथ ही मैं इसके अंदर 1 चिटकी काली मिर्च पाउडर ऐड करूँगी और उसके साथ ही इसमें हाफ़ लेमन फुल विटामिन सी है, जो हमें जो है बहुत ज़्यादा जो है प्रोटेक्ट करता है। जितने भी वायरल इन्फेक्शंस होते हैं या बैक्टीरिया, उनसे हमें प्रोटेक्ट करता है। और ये फुल विटामिन सी है, और सबसे इम्पॉर्टेंट ये हमारी इम्यूनिटी बूस्टर है, ये हमारी इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग बनाता है। और हाफ़ लेमन ही हमने जो कहवा बनाया था उसके अंदर हम ये लेमन ऐड कर देंगे। ये आप ज़रूर जो है इस्तेमाल कीजिए इस रेमेडी को। कहवा पीना चाहें तो कहवा बना के इस्तेमाल कीजिए, वरना ये मिक्सचर बना के रख लीजिए और इसका एक स्पून सुबह नहर मुँह और रात को सोने से पहले इस्तेमाल कीजिए। आपको बहुत रिलीफ़ मिलेगा। खांसी, नज़ला, ज़ुकाम और बलगम के जो भी मसाइल हैं उनमें काफ़ी ये रिलीफ़ देगा, और ये नेचुरल नुस्ख़ा है जो हमें नेचुरल चीज़ों से बनाकर तैयार किया है हमने। ये बहुत फ़ायदेमंद और मौसर है, और ये सारी जो है उससे आपको प्रोटेक्ट करेगा। रेमेडी पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिए। अपना बहुत ज़्यादा ख़याल रखिए, घर का बना हुआ खाइए, हेल्दी रहिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफ़िज़।